हेलो फ्रेंड्स, ये जो आप अभी देख रहे हो वो सोलर वाटर हीटर है। ये सूर्य से पानी गर्म करता है और 200 लीटर का है ये। यहाँ से जो है वो अपना गर्म पानी बाहर आता है। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ से गर्म पानी बाहर आता है। इसका कीमत लगभग 40,000 के अराउंड होता है सब मिला के। यहाँ से ठंडा पानी अंदर जाता है। 40,000 के अराउंड